Good afternoon. I am Dr. Salvan, Prem Mohan Salvan. I'll be teaching you accounts, bookkeeping and accountancy. All are, of course, this is a class of state board and you have all opted for 11th commerce state board, I suppose. Sit down. Today I am not going to start immediately to teach. We will have to wait for a day or two and we will have less number of classes initially because many students will be joining us in the days to come. So we'll be going a bit slow. Whatever I cover with you all, because I cannot wait for a long time to start teaching. So when I whatever we cover in the days in between, हो सकता है आपको थोड़े दिन कहीं बीच में दो चार दिन का गैप दूं और जो लेट ज्वाइन हुए उनको कवर अप कराओ. इज दैट क्लियर? बिकॉज वी हैव टू टेक केयर ऑफ एवरी वन, वेदर दे ज्वाइन लेट और दे हैव ज्वाइन अर्लियर. लेट मी हैव अ ब्रीफ. सो आई एम डॉक्टर प्रेम मोहन सलवान एंड आई बीन इन द टीचिंग प्रोफेशन सिंस लास्ट 37 ईयर्स. I started teaching on 17th of July 1984 and since then I have been continuously in this profession of teaching. I have been teaching, as Neeraj must have told you already in the previous introductory class, I teach accounts to both 11th and 12th class students in state board, and earlier I used to also take economics, basically because my another subject is economics, but I take that in at the foundation level and intermediate level of CA course. So I have reduced my workload and restricted myself only to accounts. Anyway, but if you are joined the package for 11 plus 12 plus foundation course, you will find me in CA Foundations course also taking economics. And I think by the time you come up for the foundation, the syllabus in at the CA level may undergo a change, because proposed syllabus is there. Right now there is a combination of economics and business and commercial knowledge. That second part of 40 marks, business and commercial knowledge, is proposed to be eliminated and the entire subject would be economics. So that is at a foundation level later on. Right now, let us talk about 11th standard. As far as this, my subject of bookkeeping and accountancy is concerned, it is a totally new subject for you all. Economics, little bit, if you read, you might be knowing. कुछ न्यूज़ सुनते, कुछ पढ़ लेते, रुपया डॉलर के मुकाबले बढ़ गया या कम हो गया, उसका एक्सचेंज रेट बढ़ गया या कम हो गया, ये आप अगर न्यूज़ सुनते हैं या रीडिंग करते हैं तो आपको मालूम होगा. तो थोड़ा बहुत इकोनॉमिक्स के बारे में हम थियोरेटिकल है, न्यूज़पेपर्स भी पढ़ लें तो आइडिया हो जाता है. गरीबी बढ़ रही है या कम हो रही है, बेरोजगारी बढ़ रही है या कम हो रही है, देश का ग्रोथ रेट कम हो रहा है या ज्यादा, दीज आर ऑल अ पार्ट ऑफ स्टडी ऑफ इकोनॉमिक्स. सो यू माइट हैव सम ब्रीफ आइडिया अबाउट इकोनॉमिक्स, बट दिस सब्जेक्ट इज गोइंग टू बी अ टोटली न्यू सब्जेक्ट एंड देयरफॉर लाइज ऑन माई हेड इज द मेन रिस्पॉन्सिबिलिटी टू मेक यू अंडरस्टैंड दीज थिंग्स बेसिक्स. वन थिंग आई वुड लाइक टू क्लैरिफाई एट द वेरी फर्स्ट इज दैट I'll be strictly teaching you with respect to your board syllabus and what is expected in the board examinations at 12th standard level. Is that clear? Subjects are very wide. ठीक है? Topics are very wide, complicated also. But since you are all beginners to this subject, we are not going to dwell too much in deep.
हम बहुत ज़्यादा डीप में कॉम्प्लिकेशंस में नहीं जाएंगे। जो आपका गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र का, महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड का प्रिस्क्राइब सिलेबस और लेवल है, उसी के अनुसार उतना ही पढ़ाऊंगा। समटाइम्स आई मे बी रिक्वायर्ड टू टेल सम एक्स्ट्रा थिंग्स, बिकॉज विदाउट दैट आई वुड नॉट बी एबल टू इवन एक्सप्लेन यू द बेसिक कंसेप्ट। तो कई बार रेफरेंस आएगा, बट आई विल स्पेसिफाई इट, दिस इज नॉट रिक्वायर्ड एट योर लेवल, इज नॉट क्लियर। तो द ग्रेट रिस्पॉन्सिबिलिटी इज देयर ऑन मी टू मेक यू अंडरस्टैंड दिस बुक कीपिंग एंड अकाउंटेंसी, एंड होपफुली यू विल एंजॉय इन द डेज टू कम। एंड आई विल, मैं दोनों भाषाएं बोलूंगा, इंग्लिश भी और हिंदी भी, स्विच ऑन करूंगा दोनों में, ठीक है, बिकॉज आई फील दैट वुड बी अ बेटर वे टू स्टार्ट विथ। कई चीज़ें ऐसी हैं जो अगर मैं इंग्लिश ही बोलता जाऊँ तो कई बार होता है नहीं समझ में आए, तो हिंदी में भी बोलने से समझ में आ जाता है। वही चीज़ इंग्लिश, वही चीज़ हिंदी में आपको दोनों तरह से समझा कर दूंगा मैं। एंड लेट मी मेक इट वेरी क्लियर, आई एम नॉट अ वेरी फास्ट टीचर लाइक अदर्स। मुझे जल्दी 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 पढ़ाकर ये खत्म कर दिया, ये खत्म कर दिया, खत्म कर दिया, वैसा नहीं है। आई गो एट माई ओन स्पीड, ठीक है। जिसकी बहुत ज़्यादा स्पीड ज़्यादा ना होती है, ज़्यादा होती है ना कम होती है, रादर इट इज स्लो एज कंपेयर टू मेनी अदर टीचर्स हु प्रीफर टू फिनिश ऑफ, बिकॉज आई फील व्हेन यू रीच एटलीस्ट 12th स्टैंडर्ड एंड आफ्टर 11th क्लास, व्हेन यू कंप्लीट योर 11th क्लास एंड एग्जाम्स आर ओवर इन द कॉलेज, बिकॉज इट इज़ अ होम एग्जाम, and your foundation class starts at that time, 11th के बाद आपको बताया होगा नीरज सर ने कि 11th के बाद आपको कुछ part of CA foundation, अगर आपने opt किया है foundation course, तो कुछ part syllabus percentage आपको 11th के बाद पढ़ाएंगे, बताया बताया ना, हाँ। तो उस समय जब आप CA foundation का accounts पढ़ेंगे तो वो शर्मा सर आपको पढ़ाएंगे, तो आपको कम से कम जब वो स्टेज पर आप पहुंचो फाउंडेशन का सिलेबस पढ़ने के लिए, तो आपके बेसिक्स क्लियर होने चाहिए। इज दैट क्लियर? अकाउंट्स कैन बी टॉट इन मेनी वेज। कईयों को, कई लोग बोलते हैं अरे ये बहुत आसान है, ये बहुत आसान है, बट आई विल गो अकॉर्डिंग टू द कॉन्सेप्ट्स, आई विल गो अकॉर्डिंग टू द रूल्स, आई विल टीच यू लॉजिकली why this is happening and why we are making the entry और उसका impact कैसा है। इसलिए my teaching would be slow at least for couple of months in the beginning, शुरुआती में डेढ़ दो महीने कम से कम बहुत ही स्लो रहेगा। once you start picking up the things, फिर धीरे धीरे मैं थोड़ा सा स्पीड और होमवर्क देना शुरू करूंगा, पहले होमवर्क नहीं दिया करूंगा। आई वुड बी डूइंग एवरीथिंग ऑन द बोर्ड, आपको अभी तो बोर्ड नहीं है, आईपैड पे लिखूंगा, इट विल बी देयर, इज दैट क्लियर? तो आई विल बी डूइंग एक्सप्लेनिंग यू द थिंग्स ऑन द बोर्ड, सॉल्विंग द प्रॉब्लम्स ऑफ अकाउंट्स अलॉन्ग विद यू, आस्किंग यू टू मैनी क्वेश्चंस, आई होप यू अंडरस्टैंड, बहुत क्वेश्चन पूछूंगा, ठीक है। हर बात की आप अगर रिकॉर्डिंग कर रहे हैं ट्रांजेक्शन की, आई होप यू अंडरस्टैंड ट्रांजेक्शन एक्सचेंज बिटवीन टू पर्सन, उसका क्या लॉजिक है, क्या रूल एप्लीकेबल है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ये सब मैं पूछ पूछ के आपसे करूंगा। इसलिए हो सकता है कई बार एक ही क्लास में हमारा बहुत थोड़ा पार्ट कवर हो चैप्टर्स, तो यू मे फील के अरे बहुत ही चार ही ट्रांजेक्शन हुए या पाँच ही ट्रांजेक्शन हुए, ठीक है ना, बट नीड नॉट वरी। इनिशियली समझने के लिए वो बहुत स्लो टीचिंग इज essential, that is what I feel, and I cannot teach format, I hope you understand, कई classes में ऐसे बता देते हैं कि ये journal है, इसमें ऐसा लिखना है, ये debit करना है, credit करना है, ये ledger account है, आप ये सब पढ़ेंगे, journal, ledger, books पढ़ेंगे, ठीक है, ये ledger account है, इसमें left side में ये लिखते, right side में ये लिखते, we are not making you learn the things, we are making you understand the things,
why in a ledger we make entry on the left side or on the right side, uska reasoning aana chahiye, tabhi to aapko aakhir tak accounts mein sab samjhega. Aur jab aap foundation level par pahunchenge aur CA shuru hoga foundation syllabus ka, to aapko samajhne mein dikkat nahi hogi. To hum is tarah se 11th class ki padhai shuru karne wale hain, theek hai. To my subject has been in the college where I used to teach. I have taken a retirement before, actually I was due for retirement, and accounts and economics. Even in CAPS, for many long years I have been taking in the state board both the subjects, but since last three or four years I have stopped taking economics because there is increased burden in the higher level. At the intermediate level also there is economics now, so I take up their economics. तो इसलिए थोड़ा सा मैंने अपना burden कम किया और अपने आप को accounts तक ही रखा है, ठीक है. Apart my qualification and all, you must be knowing it. Neeraj must have told you, post graduation in commerce, that is MCOM, MPhil, PhD, then B.Ed and post graduate diploma in marketing and sales management. These are my qualification, and many books are there to my credit for both CA courses as well as for Nagpur University courses. So, and even for jab abhi to board ka book aapko milta hai, published by board. Earlier it used to be the private publishers who would publish the book according to the syllabus. So I have authored the secretarial practice book for 11th and 12th standard previously also. So there are many books that I have written. Okay, magar hum jo padhenge wo aapke board ke book se pura padhenge. Okay, that's my brief introduction, and let me have your introduction. First name I can see here is Yana Sontakke. You are Yana. Which school did you attend? Which convent? Rainbow. Okay, where it is? Okay. Sania Ramteke. From? Okay. Snehal Misar. Nagpur School Schooling, Saraswati Vidyalaya. Saransh Jain, Tejaswani. हाँ, ये सुना है नाम, कहाँ है ये? हाँ, okay, yes, I have known that name. Okay, Varuni Nimje. Which school? Great Britain, where it is? Okay, okay. You are not from Nagpur? Nagpur mein kis taraf padhta hai? Okay, okay. Anandi Pandey. Somalwa. So aapke wahan pe saps bhi to hai, then you preferred caps. Okay. Somebody recommended? Okay. Anyone of you know my name before joining here? Because mere kai past students ke behan bhai, past students ke bacche bhi aa gaye hain 11th 12th mein, to hote hain kai log, theek hai. Anyone, no one of you know me before joining? Ketaki Deshpande. Somalwar. Okay. Om Devalkar is online. Prathamesh Varad Pandey. Yes, sir. हाँ, ओम जी, आप कौन से स्कूल से पढ़े हैं? जीवन विकास, सर. हाँ, जीवन विकास. ओके. और मीडियम था इंग्लिश का? यस सर. ओके. प्रथमेश स्टूड अप. प्रथमेश वराड पांडे. वाई? अच्छा, सम प्रॉब्लम?
No, okay, no problem. Akhilesh Kombe. Okay, you are his friend. Okay, you were both from same school. Okay, Mrunal. Yavatmal, and he is from. Nagpur, okay. Akhilesh Kombe. Acha, you are Kombe. Atharva Dhake. From Nagpur. Yavatmal. We get many students from Yavatmal. Bahut log aate hain. Purane batches mein bhi abhi bhi. Baithi. You are staying at hostel? No, no. Some relative's place. Room liya, okay. Riddhi Mantri is online. Poshil Bagadkar. Lakni, okay. Veena Tonde. Which school? Ranu Public School. Okay. Shivam Chopra. Varud, there are many outside students. Jayashree Upkarkar. Oh, Vani. कहाँ से? Varud, ये भी Varud का है. एक ही शहर के दो लोग हैं. Okay, Lokesh Bhutra online है. Vinisha Donge. सेंट जोसेफ्स कॉन्वेंट. अमृता खवाशी. विच स्कूल? राजीव गांधी स्कूल. वेयर इट इज? ओके. वैभव बोरकर. धनवटी कॉलेज तो है, विद्यालय भी है क्या? प्रांजल गाडलिंग. जरीपटका. Himanshu Khapekar. Sadar, I am an ex-student of SFS. I passed out in 1977, 10th standard. Betho. Krishna Melode. Malode. Yavatmal se. Dusra ladka Yavatmal ka. Okay. Nidhi Singhania. Which school? Kahan hai? Okay. Aditi Jadhav. Aditi Jadhav. South Point School. Okay. Yes. Then Khushi Bandhani. डॉक्टर. ओके. कहाँ? नागपुर में? बाहर है कहीं. अंश पांडे. एसएफएस. ओ, टू स्टूडेंट्स फ्रॉम एसएफएस. भूमिका शर्मा. भूमिक. सोमलवार. ओके. सोनाली बाहे. जिंदल. कहाँ है ये? MIDC में. ओके. भाते. सार्थक भाते इज ऑनलाइन. क्रिश धमाने. हाँ सार्थक. आई एम फ्रॉम SFS यवतमाल. SFS यवतमाल. यवतमाल. ओके. क्रिश धमाने कौन से स्कूल से? ओके ओके. मिथिलेश मोते. यवतमाल. यवतमाल थर्ड नंबर. तीन तीसरा स्टूडेंट है. फोर स्टूडेंट्स. ओके. सिना सायली कुंभारे. ओके. रेशम भुसारी.
Tejaswini. Mahima Chaudhary is online. Sheshant Asekar. Dr. Yardley. Where it is? Okay, Pandey. Prateek Sapre. Vani ka ek aur pehle bhi hai. Somebody. Nahi, Varud the. Uday Kapoor. कन्हान के बच्चे हैं ना, ट्वेल्थ में भी है. सिंह साहब, चार पांच सीनियर्स हैं कन्हान से जो आते हैं आपके. ओके, उनसे सुना नहीं मेरे बारे में, मेरा नाम नहीं सुना. ओके, हसनैन खान, SFS, चौथा पांच वाला है, थर्ड. प्रणव डोरलीकर, तेजस्विनी, मोहम्मद मोइन, विच स्कूल, जमाली इंग्लिश स्कूल, इतवारी शायद है ना. चैताली बाय गाने, यू आर फ्रॉम नागपुर स्कूल. ओके, ये मैंने प्रनाउंस ठीक किया आपका नाम. ईशा अग्रवाल इज ऑनलाइन. आदेश जैन, तेजस्विनी के बहुत तेजस्व लोग आए हुए हैं. कल्पिता उपाध्याय, नागपुर स्कूल, सेंट जेवियर्स. ओके, विच देर आर टू थ्री, नो किंगना दिस साइड. ओके, सिट डाउन. सो दिस इज नियरर और फार फ्रॉम योर प्लेस? ओके, आरोही शंबरकर ऑनलाइन है. गुड आफ्टरनून. वैभवी उपरवार, यवतमाल. ओके, फाल्गुनी मोंदेकर, हाँ, अप्पाजी इतवारी. ओके, स्वयं बराई जिंदल. ओके, जिंदल के दूसरे हैं शायद, आपके और भी एक दोस्त है. सोनाली बाहे, हो गया. ओके, तो यहाँ दो बार कैसे नाम आ गया? आपने यह नाम लिख के साइन किया, आपका नाम यहाँ प्रिंटेड है ऑलरेडी. तो मैं ये मान लूँ ये सब लोग क्लास में हैं, ठीक है. अब आपका जो सब्जेक्ट का नाम है वो है बुक कीपिंग एंड अकाउंटेंसी, ठीक है ना. तो बुक कीपिंग क्या है? बुककीपिंग इज अ सिस्टमैटिक रिकॉर्ड. अब मुझे एक बात, एक हम आगे बढ़े इससे पहले, आप कुछ अपनी डे टू डे लाइफ में ट्रांजेक्शन्स करते हैं क्या? ट्रांजेक्शन्स एंड एक्सचेंज करते हैं क्या? करते हैं. सब्जी खरीदने गए वो भी ट्रांजेक्शन है, शर्ट लेने गए वो भी ट्रांजेक्शन है, बिजली का बिल पे किया वो भी ट्रांजेक्शन है, रेंट पे किया वो भी ट्रांजेक्शन है, और जितने भी मैंने एग्जाम्पल लिए आपके, ये जो भी, दीज इन्वॉल्व व्हाट? एक्सचेंज ऑफ मनी. इट इन्वॉल्व्स एक्सचेंज ऑफ मनी. आई होप यू गॉट इट. तो इस तरह का एक्सचेंज ऑफ मनी और मनी इज वर्थ, ठीक है ना, इज कॉल्ड एज ट्रांजेक्शन बिटवीन टू पार्टीज, इज कॉल्ड एज ट्रांजेक्शन. माई नेक्स्ट क्वेश्चन इज वेदर अ पर्टिकुलर बिजनेस एंटरप्राइज
would have just one or two transactions or many transactions during the day. There can be many transactions. So my next question is it possible to remember all these transactions? No. And that is the reason why when we systematically record all such transactions that take place in an enterprise, in the books, it is called as bookkeeping. So maintaining the books of accounts to record the business transaction is what is meant by bookkeeping. मैं बिल्कुल आपको एक basic meaning बता रहा हूँ, detail में हम सब बाद में देखेंगे. Is that okay? So, and second is the accountancy. तो दो parts हैं accounts. Accountancy is the process by virtue of which, it is a process of gaining the knowledge of accounting. तो हम ये, इसलिए तो वो subject का नाम है bookkeeping and accountancy. हम अकाउंटिंग करने के लिए, ट्रांजेक्शन्स का सिस्टमैटिक रिकॉर्ड मेंटेन करने के लिए बुक्स मेंटेन करते हैं, और वो ट्रांजेक्शन को एक स्पेसिफिक फॉर्म में खास तरीके से अपने बुक्स में रिकॉर्ड करते हैं. तो सिस्टमैटिकली रिकॉर्डिंग द ट्रांजेक्शन इन द बुक्स इज बुक कीपिंग. मगर वो ट्रांजेक्शन्स को रिकॉर्ड करने के लिए वो ट्रांजेक्शन कैसी है, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपके शॉप में आऊं, एक रेडीमेड शर्ट खरीदूं और आपको 2000 रुपए की है, 2000 रुपए दूं और मैंने पैसे, आपने मुझे शर्ट दे दिए, ये किस प्रकार की ट्रांजैक्शन है, कैश या क्रेडिट? और अगर मैं आपके शॉप पर आऊं, शर्ट खरीदूं और बोलूं कि मैं आपके इसके पैसे दो महीने बाद दूंगा, तो वो कौन सी ट्रांजैक्शन है? आप मुझे शर्ट दे देते हैं, क्रेडिट ट्रांजैक्शन है, ठीक है ना? तो हम एक्चुअली में जब ट्रांजेक्शन्स रिकॉर्ड करते हैं, इसे मैंने बोला मनी एक्सचेंज ऑफ मनी और मनीज वर्थ. इज दैट क्लियर? तो पहले केस में मनी भी एक्सचेंज हुआ, मनी का वर्थ इन द फॉर्म ऑफ शर्ट भी हुआ. सेकेंड केस में क्रेडिट ट्रांजेक्शन था, सिर्फ एक्सचेंज हुआ ऑफ मनीज वर्थ, मनी नहीं, पैसे की पेमेंट नहीं करी. इज दैट क्लियर? तो there are different kinds of transaction that will take place in a business enterprise. उसको systematically classify करना, जैसे वो cash transaction है या credit transaction है, internal है business से या external है, ये सब हम आगे detail में मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है? ये transaction को एक खास तरीके से हम book में जब लिखते record करते हैं, तो that process is called as bookkeeping, ठीक है? Classifying, analyzing, communicating what we have recorded is called as accounting. और accounting करने के लिए आपको जो process है knowledge gain करने का, वो है accountants. इसलिए आपके subject का क्या नाम है? Bookkeeping and accountancy. Is that clear? It is going to be a very interesting journey. How the business transactions are recorded. मैं, मुझे बोला गया कि आज इंट्रोडक्टरी लेना, मगर मैं इंट्रोडक्टरी ले नहीं सकता क्योंकि मैं इधर उधर के कहानी किससे नहीं बता सकता. मैं आपको एक दो चीज़ें जो हैं मैं आपको बता देता हूँ, फिर भी अकाउंट से रिलेटेड. अब कई बार हमारे जो डे टू डे लाइफ में कई जो वर्ड्स हम यूज करते हैं आम बोलचाल की भाषा में, द लैंग्वेज दैट वी स्पीक and the words that we use in our day-to-day life may have some separate meaning. ठीक है? But when the same word is used with reference to bookkeeping and accountancy, it may have a bit different meaning. Is that clear? हम उसका अर्थ, इसलिए कई ऐसे technical शब्द words हैं, terms हैं, जिसका मैं इस्तेमाल करूँगा आपको ये subject पढ़ाते हुए. उसमें से एक दो terminologies मैं आपको आज बता देता हूं, चलेगा? नहीं तो बोलेंगे पहले दिन ही सर ने पढ़ाना शुरू कर दिया. नहीं, समझना है, बहुत इंटरेस्टिंग है, कोई बोर नहीं होता.
कुछ मत लिखना, ये मैं दोबारा पढ़ाऊंगा। आज सिर्फ थोड़ा सा एक आइडिया दे रहा हूँ कि किस तरह से हमको नए नए टर्मिनोलॉजीज आपको सुनने को मिलेंगे, पढ़ने हैं और समझने हैं। ठीक है, ट्रांजेक्शन, ट्रांजेक्शन इन्वॉल्व्स एक्सचेंज ऑफ मनी और मनी इज वर्थ। अब अगर हमारे आपके फर्म के बिजनेस मैनेजर के लड़के की शादी है, चूंकि वो आपके फर्म का मैनेजर है और उसके लड़के की शादी है, तो आप क्या अपने बिजनेस के रिकॉर्ड्स में लिखेंगे क्या? नहीं। ठीक है, और दूसरा, यू विल ओनली रिकॉर्ड द मॉनेटरी ट्रांजेक्शन। देखो द ऊपर क्या है, एक्सचेंज ऑफ मनी और मनीज वर्थ। मैंने आपको दो एग्जांपल दे दिए। वेन एवर वी बाय एनी गुड्स और सर्विसेज, वी मेक द पेमेंट। जब आप इलेक्ट्रिसिटी का बिल पे करते हैं एमएससीपी को, तो एक्सचेंज ऑफ मनी इज टेकिंग प्लेस इन रिटर्न फॉर द सर्विसेज रेंडर्ड बाय द इलेक्ट्रिसिटी कंपनी। व्हेन यू आर मेकिंग द पेमेंट फॉर व्हाट यू कॉल टैक्सेस टू द गवर्नमेंट, यू आर कंट्रीब्यूटिंग टू द रेवेन्यू ऑफ द गवर्नमेंट, बिकॉज गवर्नमेंट आपको और बहुत सारी सुविधाएं उसके एवज में देती है। आप बोलेंगे मैं तो टैक्स भरा, मेरे को तो गवर्नमेंट ने क्या सुविधा दिया। तो ऐसा नहीं है कि वो इंडिविजुअल, तूने टैक्स पे किया तो तेरे को मदद मिलेगी सरकार से, नहीं। वो एक जनरल नेशन के लिए है। रोड्स डेवलप करना, सैनिटेशन डेवलप करना, कम्युनिकेशन डेवलप करना, बाकी इंडस्ट्रीज को डेवलप करना, ये सब जो है एक कॉमन देश के डेवलपमेंट के लिए गवर्नमेंट जो टैक्स से रेवेन्यू आता है उसके, तो गवर्नमेंट हमको किसी ना किसी रूप से डायरेक्टली नहीं मगर इनडायरेक्टली कुछ ना कुछ देती है। और अगर सरकार ने देना है तो सरकार को हमको कुछ ना कुछ दे, तो टैक्स गवर्नमेंट को खर्चा करना है तो गवर्नमेंट को रेवेन्यू भी कलेक्ट करना है हम, तो वो भी एक ट्रांजेक्शन है जब आप अपना इनकम टैक्स पे करते हो। I hope it is clear, because that revenue is used by the government for the development of the country. ठीक है, तो इस तरह से transactions always are monetary in nature, whether it is business transactions or wherever there is money involved in exchange, it will be termed as monetary ट्रांजेक्शन। चाहे आप बिजली का बिल पे करो, रेंट पे करो, एडवर्टीजमेंट के लिए पे करो, ये सब क्या है, मॉनेटरी ट्रांजेक्शंस है। आपको कोई भी एडवर्टाइजिंग कंपनी फ्री ऑफ कॉस्ट एडवर्टाइजमेंट का प्लान बनाकर नहीं देगी। इट विल चार्ज सम फीस फॉर रेंडरिंग द सर्विसेज। व्हेन यू मेक पेमेंट टू द लॉयर, लॉयर इज गोइंग टू गिव यू हिज सर्विसेज ऑफ लॉ इन रिटर्न फॉर सम मनी। और जब आप उसको पेमेंट करते हो तो वो भी एक मॉनेटरी ट्रांजेक्शन। तो बहुत तरह से मॉनेटरी ट्रांजेक्शंस हो सकते हैं। देखो बेसिक डेफिनेशन में क्या है, इट इन्वॉल्व्स एक्सचेंज ऑफ मनी और मनी इज वर्थ ओनली एंड वर्थ ओनली मॉनेटरी ट्रांजेक्शंस आर रिकॉर्डेड इन द बुक्स। ब्रॉडली मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया, ट्रांजेक्शन में भी अ कैश ट्रांजेक्शन और में भी अ क्रेडिट ट्रांजेक्शन। ठीक है ना, तो कैश ट्रांजेक्शन क्या है, वेयर द कैश व्हेन द एक्सचेंज ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज इमीडिएटली टेक्स प्लेस इन रिटर्न फॉर मनी इज कॉल्ड एज कैश ट्रांजेक्शन। अभी मैंने आपको एग्जांपल दिया, आप जाते हैं वेजिटेबल्स खरीदते हैं, ठीक है, उसको वेंडर को पे करते हैं, बदले में वेजिटेबल्स लेते हैं, तो दैट हैज इन्वॉल्व एक्सचेंज ऑफ मनी एज वेल एज मनी इज वर्थ। आपने पैसे दिए, उसने आपको उतने मनी वर्थ का वेजिटेबल्स दिया। ठीक है, व्हेन यू मेक पेमेंट टू द इलेक्ट्रिसिटी कंपनी, यू आर मेकिंग, दैट इज ऑल्सो अ कैश ट्रांजेक्शन, बट इन रिटर्न फॉर द सर्विसेज ऑफ सप्लाइंग इलेक्ट्रिक पावर टू योर रेसिडेंट्स। इज दैट क्लियर? तो इस तरह से एक्सचेंज ऑफ मनी टेक्स प्लेस इमीडिएटली इन रिटर्न फॉर सम गुड्स और सर्विसेज। तो जब भी हम कोई गुड्स और सर्विसेज खरीदते हैं और उसका पेमेंट उसी वक्त कर देते हैं तो वो कैश ट्रांजेक्शन है। मगर जब कोई ट्रांजेक्शन हम एक्सचेंज ले लें, ठीक है, मगर फॉर एग्जाम्पल कोई सामान खरीद लें और उसका पेमेंट ना करें और फ्यूचर में पे करने के लिए प्रॉमिस करें, तो दैट इज कॉल्ड एज अ क्रेडिट ट्रांजेक्शन। इज नॉट क्लियर? सो सिंपल। ट्रांजेक्शन may be related to
टू ट्रांजेक्शन का दो तरह से है, रिलेशनशिप विद द अकाउंटिंग यूनिट दैट इज विद द बिजनेस फॉर्म इटसेल्फ एंड मोड ऑफ सेटलमेंट, ठीक है, वो तो ऑलरेडी बता दिया, मोड ऑफ सेटलमेंट कैश हो सकता है या क्रेडिट हो सकता है, ठीक है। अब ये जो ट्रांजेक्शन है ये इट मे बी आइदर इंटरनल और एक्सटर्नल टू द फर्म, आपके बिजनेस फर्म है, ठीक है, उस बिजनेस फर्म में ट्रांजेक्शन दो तरह के ब्रॉडली हो सकते हैं, एक्सटर्नल एंड इंटरनल एंड एक्सटर्नल। अब इंटरनल क्या है, अब फॉर एग्जाम्पल आपके फैक्ट्री है, फैक्ट्री में प्लांट एंड मशीनरीज इंस्टॉल्ड हैं, आप उस प्लांट और मशीनरी के यूज करके आप प्रोडक्शन करते हैं कोई पर्टिकुलर गुड का, आप मुझे ये बताइए कंटिन्यूसली वो प्लांट और मशीनरी का यूज करने की वजह से जो उसकी ओरिजिन जिस कीमत पर आपने वो प्लांट और मशीनरी इंस्टॉल किया था उसकी कीमत उतनी ही रहेगी क्या, नहीं, ज्यादा हो जाएगी यह काम। ठीक उसी तरह जब आपको नया स्कूटर मिलता है, 65,000 का आपने नया स्कूटर खरीदा, 4 साल यूज किया, 4 साल बाद जब आप बेचते हैं तो 65,000 रुपीज मिलेंगे क्या, नहीं, ठीक है ना। तो बिजनेस में जो भी एसेट्स यूज करते हैं, प्रॉपर्टी, एसेट्स यानी प्रॉपर्टीज, ठीक है, टू अर्न इनकम देयर वैल्यू गेट्स रिड्यूस्ड ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम, उनकी जो कीमत है वो धीरे धीरे करके वो, ठीक है, सालों में कम होते चले जाती है, जिसको हम बोलते हैं डेप्रिसिएशन, जिसको हम बोलते हैं डेप्रिसिएशन। ये एसेट किसका है, फर्म का एसेट है, बिजनेस फर्म का एसेट है, और उस एसेट की वैल्यू फर्म के बुक्स में कम हो रही है, क्यों, क्योंकि उसका कंटिन्यूअस यूज। अगर हम इसको मैं टेक्निकली डिफाइन करूं तो डेप्रिसिएशन इज द रिडक्शन इन द वैल्यू ऑफ एसेट्स बिकॉज ऑफ इट्स कंटिन्यूअस यूज, लगातार इस्तेमाल करने की वजह से जो एसेट की वैल्यू में, प्रॉपर्टी की वैल्यू में गिरावट आती है, ठीक है, मनी वैल्यू में, उसको डेप्रिसिएशन बोलते हैं, ठीक है ना। बिजनेस फर्म एसेट किसका, बिजनेस फर्म का, ठीक है ना, और बिजनेस फर्म के एसेट की वैल्यू कम हो रही है तो ये रिकॉर्ड करेंगे, किस तरह से रिकॉर्ड करते हैं हम आने वाले दिनों में ये पढ़ेंगे, एक चैप्टर है उसके ऊपर अलग से, इज दैट क्लियर। बट दिस ट्रांजेक्शन इज इंटरनल ऑफ द बिजनेस फर्म, ये कोई दूसरी पार्टी इसमें इन्वॉल्व नहीं है, हमने तो एसेट खरीद लिया, प्लांट इंस्टॉल कर लिया 50 लाख का, 10 साल हो गए, उसकी कीमत कम होते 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 अब 35 लाख रह गई ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम, मगर इसमें कोई दूसरी पार्टी इन्वॉल्व नहीं है ना, ये तो हम यूज कर रहे हैं, हमारा बिजनेस यूज कर रहा, इसलिए वो इंटरनल ट्रांजेक्शन है। तो ऐसी कई ट्रांजेक्शन होती है विच आर इंटरनल टू द बिजनेस फर्म एंड सम आर एक्सटर्नल टू द बिजनेस फर्म, जहां पर दो पार्टीज हमेशा इन्वॉल्व होंगी, जो मैं अभी आपको एग्जाम्पल दे रहा था कैश और क्रेडिट ट्रांजेक्शन का, वेयर इट विल इन्वॉल्व टू पार्टीज। सो व्हेन अ बिजनेस फर्म मेक्स द पेमेंट फॉर रॉ मटेरियल्स इट इन्वॉल्व्स टू पार्टीज, दैट इज एन एक्सटर्नल ट्रांजेक्शन। व्हेन यू मेक द पेमेंट फॉर इलेक्ट्रिसिटी बिल इट इन्वॉल्व्स टू पार्टीज, इट इज एन एक्सटर्नल ट्रांजेक्शन। आई होप यू आर गेटिंग इट। सो व्हेनेवर यू मेक द पेमेंट in return for goods and services to the other, it is called as external transaction, payment made by the firm to the third parties, it will always involve two parties, business firm and the other party, is that clear। to is tarah se transaction, ab transaction jo hai wo monetary aur non monetary bhi ho sakti hai, monetary and non monetary, monetary yani which involves exchange of money or money's worth, ठीक है, और दूसरी non monetary transactions क्या है, barter, पढ़ा 10th standard तक कहीं पर barter transactions, exchange of goods with goods without the use of money is called as barter exchange, is that clear। यहां पर exchange के लिए पैसा involve नहीं है, ठीक है। So, यहां पर एग्जाम्पल दिया है, रमेश गिव 10 kgs ऑफ राइस टू सुरेश,
And Suresh in return gives 12 kgs of wheat to Ramesh. Does it involve money, exchange of money between the two? No. ये barter है. ये barter है. Is that clear? अगर ये रमेश के खेत में जितनी भी गेहूं हुई है वो मार्केट में बेच दे, 2-3 लाख रुपए कमा ले, और फिर वो 2-3 लाख रुपए से वो गेहूं चावल और दूसरी जो चीजें चाहिए उसको वो खरीदे, तो वो क्या बन जाएगी? मॉनेटरी ट्रांजैक्शन बन जाएगी. अब मुझे बताओ कौन सी आसान रहेगी, एक्सचेंज बार्टर या मॉनेटरी? मॉनेटरी ऑलवेज, बिकॉज द वैल्यू ऑफ एवरी गुड्स एंड सर्विसेस विल बी मेजर्ड एट द विथ द हेल्प ऑफ कॉमन मेजरिंग रॉड ऑफ मनी. ठीक है, आप देखिए आपके मोबाइल सर्विसेज का भी सर्विस है फिर भी उसका वैल्यूएशन है. ठीक है ना, सामान खरीदते हैं उसका वैल्यूएशन है इन टर्म्स ऑफ मनी. सो वेदर इट इज गुड्स और वेदर इट इज सर्विस, इज दैट क्लियर? तो मॉनेटरी ट्रांजैक्शंस बहुत आसान है क्योंकि इट स्प्लिट्स द ट्रांजैक्शन इनटू टू पार्ट्स. ठीक है, अर्निंग एंड देन स्पेंडिंग. तो अगर किसान अपना पूरा गेहूं चावल जो उत्पादन हुआ है बेच दे, उसको पैसे मिल जाएंगे, जो पैसे मिलेंगे उससे अपने जरूरत की सामान खरीदेंगे, घर को रेनोवेट करेंगे, या स्कूटर खरीदेंगे, या और कोई इक्विपमेंट अपने एग्रीकल्चर के लिए खरीदेंगे. तो वो जो ट्रांजेक्शन है वो दो पार्ट्स में स्प्लिट हो गया, सेलिंग एंड परचेज में. और ये ट्रांजेक्शन ईजी हो गया. बार्टर में क्या, मेरे पास गेहूं है, मेरे को चावल चाहिए, तो मेरे को ढूंढते फिरना पड़ेगा किसके पास चावल है, चावल है, चावल है. जिसके पास चावल है जरूरी नहीं उसको गेहूं चाहिए, जरूरी नहीं उसको गेहूं चाहिए. सो द ट्रांजेक्शन द एक्सचेंज प्रोसेस बिकम्स स्मूथ व्हेन वी मेक यूज ऑफ मनी. तो एक ये क्योंकि ये बहुत फ्रीक्वेंटली शुरू से टर्म यूज होने वाला है ट्रांजेक्शन. एनीथिंग यू वुड लाइक टू आस्क एज फार एज दिस इज कंसर्न? मेरे ख्याल से इतना डिफिकल्ट नहीं है. शुड आई आस्क यू व्हाट इज ट्रांजेक्शन? व्हाट इज ट्रांजेक्शन? एक्सचेंज ऑफ मनी ओनली, मनी और मनी इज वर्थ. विच टाइप ऑफ ट्रांजेक्शन वी रिकॉर्ड इन द बुक्स ऑफ अ बिजनेस एंटरप्राइज? मॉनेटरी ट्रांजेक्शन, मॉनेटरी ट्रांजेक्शन. ठीक है ना, विच इन्वॉल्व एक्सचेंज ऑफ कैश इमीजिएटली और समटाइम इन द फ्यूचर, गिविंग द राइज टू कैश ट्रांजेक्शन एंड क्रेडिट ट्रांजेक्शन. ओके, तो ओनर के बच्चे की शादी या वारसा का रिकॉर्ड करेंगे क्या? नो, इट इज नॉट रिलेटेड विद द बिजनेस. कौन से ट्रांजेक्शन? मॉनेटरी ट्रांजेक्शन. ओनली दोज ट्रांजेक्शन दैट आर रिलेटेड विद द बिजनेस एक्टिविटी, जो बिजनेस एक्टिविटी के. अब मुझे एक और बात बताइए, इतना मैंने आपको हिंट दे दिया. अगर प्रोप्राइटर फर्म से अपने घर के लिए पैसे या सामान लेकर जाता है, ठीक है, तो विल दैट अफेक्ट द बिजनेस फर्म एंड वेदर इट शुड बी रिकॉर्डेड और नॉट? बिजनेस फर्म से पैसे निकालकर घर के लिए लेके जाता, is it related to business? It will be, because after all one party कौन है? Business firm, जहां से वो पैसे ले रहा है, भले पर्सनल यूज के लिए लेके जा रहा है. वो कैसे रिकॉर्ड करते हैं वो सब हम पढ़ने वाले हैं आने वाले दिन में. एक आपको झलक दिख रही होगी स्टे ऊपर, देखे जर्नल लिखा है मैंने. हर ट्रांजेक्शन को पहले जर्नल में रिकॉर्ड करते हैं. फर्स्ट बुक इन विच The transaction is recorded is called as journal. अब ये उसके columns हैं, date particulars, दो amount के column हैं, ठीक है, LF column है, ये सब क्या है? ये आपको देखो एक खास तरीके से वहां पर transaction लिखी हुई है, systematic manner में. एक account और ये दूसरा account,
हर ट्रांजैक्शन में दो पार्टीज इन्वॉल्व है, मतलब दो अकाउंट्स कोई ना कोई रूप से अफेक्ट होने वाले हैं हर ट्रांजैक्शन में, और जो दो अकाउंट्स अफेक्ट होंगे हम उसको सिस्टमैटिकली रिकॉर्ड रूल सप्लाई करके, ठीक है, एक अकाउंट को डेबिट करते, दूसरे अकाउंट को क्रेडिट करते, इज दैट क्लियर, उसको एक खास तरीके से जर्नल में उसकी एंट्री करते, ठीक है। देयरफॉर आई सेड बुक कीपिंग इज व्हाट अ सिस्टमैटिक वे ऑफ रिकॉर्डिंग द ट्रांजेक्शन इन द बुक्स ऑफ अकाउंट्स, इज दैट ओके, आई थिंक दैट वुड बी सफिशिएंट। आप देखते हैं कि अगला पीरियड कब है आपका, मेरे ख्याल से वीक के 3 पीरियड अलॉट किए हैं अकाउंट्स के लिए फिलहाल, अभी स्लो जाएंगे, बाद में ये नंबर ऑफ पीरियड्स बढ़कर 5 या 6 हो जाएंगे वीक के, ऑलमोस्ट डेली और एटलीस्ट 5 पीरियड्स इन अ डे, इज इन अ वीक, इन अ वीक, इज दैट ओके, सो दैट कंटिन्यूटी कैन बी मेंटेन। एक बात मैं और बता दूं, जब स्कूल से कॉलेज में आए तो थोड़ा सा फ्रीडम बढ़ता है बच्चों में, और अकाउंट्स ऐसा सब्जेक्ट है, मैं आज बिल्कुल पहले क्लियर कर दूं, ऑनलाइन वाले भी सुन लो, हर चीज कनेक्टेड है, पहला चैप्टर दूसरे से, दूसरा तीसरे से, तीसरा चौथे से, ठीक है। दूसरी ये आदत बिल्कुल नहीं लगाना, आपको एडमिशन के समय के आपस में बोला होगा कि बैकअप्स प्रोवाइड करते हैं, बोला, मगर वो बैकअप का इस्तेमाल तभी करना जब आप जेन्युइन रीजन से क्लास में ना आ सकें, जेन्युइन रीजन से, क्योंकि जो ये बोलेंगे चलो आज मन नहीं कर रहा नहीं जाते बैकअप देख लेंगे, फिर ये धीरे धीरे मन नहीं कर रहा और बैकअप देखने वाली आदत बढ़ती जाती है और पूरा बैकअप ही रह जाता फिर, इज दैट क्लियर। तो अगर डिसिप्लिन वे में कनेक्टिविटी हर चैप्टर की बनाए रखनी है अंडरस्टैंडिंग के लिए, तो आपको एक तो क्लास रेगुलरली अटेंड करनी है, अगर बाय चांस, मैं ये नहीं बोलता कि जरूरत नहीं पड़ेगी, हो सकता है जेन्युइन रीजंस की वजह से कभी आप ना आ पाओ, तो उस केस में आप उस दिन का बैकअप देख लें ताकि आपकी जो कंटिन्यूटी बनी हुई थी वो टूटे नहीं, बट डोंट मेक इट अ हैबिट, डोंट मेक इट अ हैबिट, अदरवाइज यू विल बी द लूजर, ठीक है, क्योंकि मैं पास्ट रेफरेंस दूंगा आगे के चैप्टर्स में, और अगर आपने वो सब मिस किए हैं, बैकअप से नहीं देखे हैं या जो भी कारण है, तो आपको आगे का समझेगा नहीं, इज दैट क्लियर, समझेगा नहीं या बहुत ज्यादा डिफिकल्ट होगा समझने में, इज दैट क्लियर। सो योर एफर्ट्स यू, अब आपने, मैं देख रहा था लिस्ट में माश है, क्वाइट अ लार्ज नंबर ऑफ स्टूडेंट्स आउट ऑफ द टोटल स्टूडेंट्स हैव ऑप्टेड फॉर सीए फाउंडेशन कोर्स, तो अगर आप उस ऑब्जेक्टिव से कैप्स में आए हैं, उस ऑब्जेक्टिव से कि आपको फाउंडेशन करना, सीए कोर्स परस्यू करना है, ठीक है ना, तो आपको थोड़ा बचपना छोड़ना पड़ेगा और अभी से थोड़ा थोड़ा सीरियस रहना पड़ेगा, आदत बना लें, जो क्लास में होता है जितना होता है एक बार जाकर आधा घंटा उसको जरूर रिवाइज करना है डेली बेसिस पर, प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है ये, आपका आखिरी तक रहेगा, आप सीए करो या मत करो, क्योंकि आपने कॉमर्स ऑप्ट किया है तो आप पोस्ट ग्रेजुएशन एमकॉम तक या आगे पढ़ो तो भी आपको अकाउंट्स तो पढ़ना ही है, तो यानी आपका बेस जो है वो 11th स्टैंडर्ड और 12th स्टैंडर्ड में तैयार होगा, इज दैट क्लियर। तो आपको डोंट मेक इट अ हैबिट टू सी ओनली द बैकअप, इज दैट क्लियर, डोंट मेक इट अ, इफ यू कैन अफोर्ड क्या, मेरे ख्याल से अफोर्ड करना ही चाहिए, यू शुड अटेंड द फिजिकल क्लासेस, लाइव क्लासेस रादर देन ऑनलाइन, ऑनलाइन की भी आदत तभी लगाना जब अति आवश्यक हो, क्योंकि ऑनलाइन में भी क्या होता है कि घर में माहौल अलग होता है, दूसरे कमरे में टीवी चल रहा होता है, या मम्मी की सहेलियां आई होती हैं वो बातें करती हैं, छोटा भाई आके कान खींच के जाता पीछे से, बहुत सारे डिस्ट्रैक्शन है घर में, और जो जिस कॉन्सेंट्रेशन से आपको इनिशियल स्टेज पे अकाउंट्स पढ़ना चाहिए बेसिक समझने के लिए वो नहीं हो पाता, तो अगर संभव हो तो लाइव क्लास आर ऑलवेज बेटर देन ऑनलाइन,
I don't give too much of importance to online and backups. Let me make it very clear. And I prefer and love those students who are in the class when I am teaching. मुझे वो ज्यादा preferable है, ठीक है? ये दो तीन instruction आपको advice है, मानना है नहीं मानना आज के जमाने में rigidly नहीं बोलूंगा, आपके ऊपर है, ठीक है? मगर मेरे ख्याल से ये आपके फायदे के लिए ही बोला जाता है, जो भी बोला जाता है आपको मानना चाहिए, क्योंकि आज के जमाने में ज्यादा एडवाइस देना खतरे वाली बात है, ठीक है ना? और जैसा एनवायरनमेंट चल रहा है उसमें और भी ज्यादा खतरा रहता है. तो लेट अस हैव अ वेरी लाइवली क्लास, ठीक है? हम इंटरैक्ट करेंगे एक दूसरे से, ठीक है? आपको धीरे धीरे मेरी शक्ल और उम्र पे नहीं जाना, आप फ्री हो सकते थोड़ा, उंगली पकड़ने दे तो हाथ नहीं पकड़ना, मगर फ्री इतना होना कि आपके डाउट, आपके क्वेश्चंस, आपकी कंफ्यूजन आप दूर करो. इज नॉट ओके? इज नॉट ओके? एंड आई विल नॉट बी एबल टू टेल टू मच ऑफ स्टोरीज और सॉन्ग्स और नथिंग इन द क्लास लाइक मेनी अदर टीचर्स. मैं वो नहीं कर सकता, मैं वो नहीं कर सकता. हमको मालूम है, अभी तक तो मुझे मालूम नहीं SFS स्कूल का. हमारे टाइम पे बहुत स्ट्रिक्ट डिसिप्लिन था, वहां पे भी डिसिप्लिन था और घर पे भी बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट डिसिप्लिन था. तो आई हैव बीन बोर्न एंड ब्रॉट अप इन अ वेरी स्ट्रिक्ट एनवायरमेंट एंड आई लव डूइंग द थिंग्स इन अ सिस्टमैटिक, इन अ प्रॉपर मैनर, इन एन ऑर्गेनाइज्ड मैनर. सो आई डोंट लाइक ऑल दीज फ्लिम्सी थिंग्स जस्ट टू कीप द स्टूडेंट्स हैप्पी. आई कैन नॉट सिंग अ सॉन्ग और डांस इन फ्रंट ऑफ स्टूडेंट्स. ये मैं नहीं कर सकता. आज के जमाने के बहुत सारे टीचर्स करते, उनको अच्छा लगता होगा, मुझे नहीं अच्छा लगता. आई हैव मेड द थिंग्स वेरी क्लियर अबाउट माई सेल्फ, ठीक है? तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में. प्रॉबेबली आई थिंक इट वुड बी ऑन वेडनेसडे, अगर एक दिन का गैप है तो. आई विल सी द टाइम टेबल एंड कम. वी विल हैव क्लास एवरी डे एट 3:30 ऑफ अकाउंट्स.